रानू, चिड़िया और एकता की जीत। जंगल के कोने में एक शांत पेड़ पर रानू चिड़िया अपने नन्हे बच्चे के साथ रहती थी। एक काली रात जब पूरा जंगल सो रहा था, एक जहरीले सांप ने रानू के मासूम बच्चे को डस लिया। जहर के असर से बच्चा बेजान होकर घोंसले में गिर पड़ा। कौवे की मदद और डॉक्टर का आगमन, रानू फूट फूट कर रोने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। तभी वह उड़कर अपने सबसे पुराने दोस्त कालू कौवे के पास पहुंची। मदद की पुकार। रानू ने रोते हुए पूरी बात बताई। कालू कौवा बुद्धिमान था, उसने बिना समय गंवाए कहा, धैर्य रखो रानू, मैं अभी वैद्यराज उल्लू डॉक्टर को लेकर आता हूँ। जीवनदान। कालू कौवा अंधेरी रात में उड़ा और जंगल के सबसे पुराने डॉक्टर को बुला लाया। डॉक्टर ने अपनी जड़ी बूटियों का लेप लगाया और बच्चे के शरीर से जहर बाहर निकाला। कुछ ही देर में रानू के बच्चे ने आंखें खोल दी। सांप का अंत, सबका बदला। जैसे ही बच्चा ठीक हुआ, रानू का दुख अब गुस्से में बदल गया। उसने और कालू कौवे ने मिलकर जंगल की सभी चिड़ियों को इकट्ठा किया। एकता की शक्ति। सुबह होते ही सैकड़ों चिड़ियाओं, कौवे और तोते उस पेड़ के पास जमा हो गए जहां वह सांप छिपा बैठा था। हमला। जैसे ही सांप ने बाहर फन निकाला, कालू कौवे ने इशारा किया। सभी पक्षियों ने मिलकर अपनी चोंच और पंजों से सांप पर हमला कर दिया। अंत। सांप ने भागने की कोशिश की, लेकिन पक्षियों की एकता के सामने उसकी एक न चली। सबने मिलकर उस दुष्ट सांप को मार डाला ताकि वह फिर कभी किसी मासूम बच्चे को नुकसान न पहुंचा सके। कहानी की सीख। संकट के समय दोस्त ही काम आते हैं और एकता में वो शक्ति है जो बड़े से बड़े दुश्मन का विनाश कर सकती है।